अगर आप लोग भी अपने रूफटॉप पे सोलर लगवाने का सोच रहे हो तो आपको रखना है एक चीज का सबसे ज्यादा ध्यान कि सोलर पैनल की जो लाइफ होती है वो होती है पूरे 25 साल। मगर उसी के साथ साथ अगर आप एक नॉर्मल लोहे का स्ट्रक्चर लगवाते हो तो उसकी लाइफ हो जाती है केवल 2 से 4 साल। मगर अब आपको कौन सा स्ट्रक्चर यूज करना है मैं आपको बताता हूँ। तो आपको हमेशा गैल्वेनाइज्ड आयरन का हॉट डिप जिंक कोटेड स्ट्रक्चर ही यूज करना चाहिए और उसी के साथ में स्ट्रक्चर में कहीं पे वेल्डिंग नहीं होनी चाहिए, हर जगह पे नट बोल्ट लगे हुए होने चाहिए। क्योंकि अगर आपके स्ट्रक्चर में कहीं पे भी वेल्डिंग होगी तो वहां से स्ट्रक्चर जंग खाने लगेगा और तेज हवाओं में स्ट्रक्चर कमजोर भी पड़ सकता है। तो हमेशा ध्यान रखें कि सोलर पैनल तो 25 साल चलेंगे मगर उसी के साथ साथ आपका स्ट्रक्चर भी 25 साल चलना चाहिए।